रेस्टोरेंट स्टाइल छोले बना लेंगे। सबसे पहले हम एक कटोरी छोले को 5-6 घंटे के लिए भीगने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम उसको कुकर में थोड़ा सा मीठा सोडा डालकर 2 सीटी लगाकर उबाल लेंगे। जैसे ही उसका कुकर का वो ठंडा हो जाएगा, प्रेशर ठंडा हो जाए, तो ही हम उसको दूसरे बर्तन में पलट कर उसमें थोड़ा सा तेल गर्म होने के लिए थोड़ी सी हींग, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ी सी हल्दी मिर्च, थोड़ा सा 1 चम्मच धनिया और 1 चम्मच के करीब उसमें छोले मसाला डालेंगे और 1 चम्मच करीब किचन किंग, और जो उबले हुए छोले हैं उनको भी हम उसमें डाल देंगे। और साथ ही में प्याज टमाटर को भी उसके साथ ही हम पहले ऑयल जब गर्म हो जाएगा उसमें ही भून लेंगे और करीबन आधा नींबू हम उसमें डाल देंगे। इस तरह हमारे स्टीम छोले बनकर